हाय दोस्तों, तो आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं डिजिटल मल्टीमीटर की। इसे हमने अमेज़न से परचेज़ किया है। इसकी प्राइस 160 रुपये है। फिर इसे खोल लेता हूँ। दोस्तों इसे मैंने खोल लिया है। ये कुछ इस टाइप का निकला है। इसे साइड में कर लेते हैं। इसे टेस्ट भी करेंगे कैसे क्या वर्क कर रहा है। बहुत ही शानदार है। वर्क कर रहा है या नहीं, करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं तो दोस्तों अब हम इसका डीसी करंट चेक करेंगे इसी लिमिटर से इसमें कितना पावर आ रहा है। उसके लिए हम यहाँ डीसी 20 वाट पर रेट कर लेना है। जैसे कि आप देख रहे हैं ये 18 वाट शो कर रहा है। इसका हम एम्पियर चेक करेंगे इस बल्ब को जलाकर। उसके लिए हमें इसको यहाँ एम्पियर पर कर लेना सेट। 10 एम्पियर पर इस रेड वालों को फर्स्ट नंबर होल पर फिक्स कर देना है। इस माइनस को माइनस वायर पर कनेक्ट कर देना है। इसमें क्या है, एम्पियर चेक होगा इससे। देख सकते हो ये बल्ब फिक्स करते हैं हमने। हमें एम्पियर शो करेगा इसमें। हे गाइस, क्या आपने कभी इंटरनेट पे पैसा कमाए हो? आई गेस मोस्ट ऑफ यू नो। मैंने भी नहीं कमाया था, लेकिन कुछ दिन पहले मेरा एक फ्रेंड ने सजेस्ट किया वॉल्यूम ट्रेड साइट पे रजिस्टर करने के लिए। एंड गाइस, मैं अभी फिलहाल 300 से $350 पर डे कमा रहा हूँ, वो भी बिना कुछ किए। सो आप भी कमा सकते हो, बहुत ही आसान है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर फॉलो जरूर कीजिएगा। और उसी के पैसे से मैंने नया फोन भी खरीद लिया, तो आप भी कमा सकते हो आसानी से। और हाँ, आपका फर्स्ट $10 डिपोजिट पे आपको मिलेगा 100% बोनस। सो देरी किस बात के, जाके जरूर फॉलो कीजिएगा। थैंक यू सो मच। इन्वर्टर को भी हटा लेना। तो दोस्तों हम इसमें एक और टेस्ट कर सकते हैं इसमें सोलर पैनल का ये कितने वाट निकाल रही है। इसके लिए हमें डीसी पर 20 पॉइंट पर सेट करना है। सेट नहीं करना है। देख सकते हैं आप
2 वाट पॉइंट बताया, ये बढ़ गया है क्योंकि इधर से धूप आ रही है हमारी। AC वोल्ट तो दोस्तों AC वोल्ट चेक करने के लिए हमें इधर AC पर जाना है और हमें पता है कि हमारा घर का जो वोल्ट आता है वो 200 से बाहर ही रहता है, तो हमें इसे 750 वाट पर कर लेना सेट। इधर AC पर चालू, इसमें चेक करना हमें इसमें कितना वाट आ रहा है। इसमें कितना वाट आ रहा है, AC वोल्ट चेक कराता हूँ आपको। जैसे कि आप देख पा रहे हैं इस पर शो हो रहा है 242 वोट, देख सकते हैं आप। ये हो गया हमारा AC चेक। तो दोस्तों बस इतना ही आज के लिए। प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब फॉर माय चैनल। हमने अमेज़न से परचेज़ किया, इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा।